आमच्या स्वानंद न्यूज चॅनलला सबस्क्राइब करा, बेल आयकॉन दाबा आणि पहा स्वानंद न्यूजचे व्हिडिओ सर्वात आधी आपल्या मोबाईलवर। नमस्कार, मी सरिता पवार। स्वानंद न्यूज मध्ये आपले स्वागत आहे। चर्चा तर होणारच। अंबरनाथ येथील शिव मंदिरात गेल्या वर्षी आयोजित केलेल्या उत्सवादरम्यान ध्वनी प्रदूषण मोठ्या प्रमाणात करण्यात आले होते। ध्वनी प्रदूषण नियमांचे उल्लंघन केल्याप्रकरणी शिवसेनेचे खासदार डॉक्टर श्रीकांत एकनाथ शिंदे यांना वाचवणे राज्य सरकारला भागात पडले असून न्यायालयाने पोलिसांना खडेबोल सुनावले आहे। यावर आमच्या प्रतिनिधी पूजा गायकवाड यांचा खास रिपोर्ट। अंबरनाथ पूर्वातील प्राचीन शिव मंदिरात गेल्या काही वर्षापासून शिव उत्सवाचे आयोजन केले जात आहे। या शिव उत्सवाची ख्याती शिवसेना प्रमुख उद्धव ठाकरे यांच्यापर्यंत पोहोचली आहे। त्यांनी महिन्याभरापूर्वी उल्हासनगरला घेतलेल्या सभेत श्रीकांत शिंदे यांचे कौतुक केले। म्हटलं ते मंदिर बनेल तेव्हा बनेल, पण आपले जे मंदिर आहे ज्याला वर्षानुवर्ष कित्येक वर्षांची परंपरा, त्या अंबरनाथ मंदिर, त्या अंबरनाथ मंदिराचा जो काही सगळा परिसर मी बघितला होता, आत मंदिरापर्यंत पोहोचायला नाक मोठी धरून जायला लागायचं। असेल ना अनुभव, तुम्हाला होता की नव्हता? तुम्ही जात होतात ना तिकडे। आणि मी त्याला सांगितलं की आपल्याला अभिमान वाटला पाहिजे की माझं मंदिर आहे, माझ्या हिंदू धर्माचं हे मंदिर आहे, पवित्र मंदिर आहे। तिकडे जाताना सुद्धा कसं मंदिर, म्हणजे आपण काय करतो, मंदिरात जायचंय, आंघोळ वगैरे करून व्यवस्थित स्वच्छ होऊन जातो, पण जाताना सगळी घाण, तो सगळा दर्प अंगावर घेऊन मंदिरामध्ये जातो। कसं काय त्या भावना तिथेच मरतात पहिले। आणि मी त्याला सांगितलं श्रीकांत तिकडे काहीतरी कर। म्हणून ठीक आहे साहेब, करतो। आणि हा पोरगा काय केलं त्याने मला माहित नाही। एक दिवस आमंत्रण घेऊन आला माझ्याकडे। म्हटलं काय नाही, कसलं आमंत्रण? नाही, अंबरनाथ महोत्सव। म्हटलं अंबरनाथमध्ये कुठे? त्या मंदिराचं काय? तुला सर तिकडेच करतोय महोत्सव। आणि गेले 3-4 वर्ष तो महोत्सव मी बघतोय, वर्षानुवर्ष तो आणखीन फुलत आणखीन मोठा होत चालले। लोक आता वाट बघायला लागले की हा महोत्सव होतोय का। आता कसं मंदिरात जाताना सुद्धा छान वाटतं, प्रसन्न वाटतं। परंतु आता हा उत्सव ध्वनी प्रदूषणाच्या नियमाचे उल्लंघन केल्याप्रकरणी चर्चेत आला आहे। ध्वनी प्रदूषणाचे उल्लंघन केल्याप्रकरणी आयोजक श्रीकांत शिंदे यांच्याऐवजी कुण्या भलत्यावरच शिवाजीनगर पोलीस ठाण्यात गुन्हा दाखल करण्यात आला आहे। ही बाब बुधवारी उघडकीस येता न्यायालयाने सरकारला धारेवर धरत याचा खुलासा करण्याचे आदेश दिले आहेत। एवढेच नव्हे तर खासदार म्हणून ध्वनी प्रदूषणाच्या नियमांबाबत जागृती करायची का त्यांचे उल्लंघन करायचे असा सवाल करत न्यायालयाने शिंदे यांच्या वकिलांची कानउघडणी केली। तसेच त्यांनाही 2 आठवड्यात प्रतिज्ञापत्राद्वारे भूमिका स्पष्ट करण्याचे आदेश दिले। याबाबत हिराली फाउंडेशनच्या सरिता खानचंदानी यांनी विशेष माहिती दिली। 2015 में एमपी डॉक्टर श्रीकांत शिंदे जी ने पुरातन शिव मंदिर अंबरनाथ में शिव मंदिर फेस्टिवल का पहली बार आयोजन किया था। जब पहली बार इन्होंने आयोजन किया तो धड़ल्ले से नॉइज़ पोल्यूशन रूल्स की धज्जियाँ उड़ाई गई और 1:30-2 बजे तक हाई फाई स्पीकर्स चले, जिससे कि काफ़ी परेशानी हुई। 2016 में जब हमने कंटेम्प्ट पिटिशन बॉम्बे हाई कोर्ट में दाखिल किया तो उसके बाद हमें कंप्लेंट आई। डॉक्टर श्रीकांत शिंदे जी ने वापस 2017 में 5, 6, 7 मई को फिर से शिव मंदिर फेस्टिवल का आयोजन किया। दुख इस बात का होता है कि एमपी डॉक्टर श्रीकांत शिंदे जी खुद डॉक्टर हैं, और हम जब उन्हें वोट देते हैं, हमने उन्हें वोट इसलिए दिया क्योंकि वो युवा हैं, डायनामिक हैं और डॉक्टर हैं। एक डॉक्टर होने के नाते प्रदूषण का शरीर पे कितना असर होता है उनसे बेहतर शायद कोई नहीं जानता, और ये हमारा सौभाग्य है कि हमें एक डॉक्टर एमपी मिला है। उतना ही नहीं, उनके पिताश्री श्री एकनाथ शिंदे जी गार्जियन मिनिस्टर हैं। गार्जियन का मतलब ही रखवाला होता है, यानी हमारे माई बाप हैं। बहुत ही दुख के साथ ये बोलना पड़ रहा है कि हमने जब उन्हें व्हाट्सएप मैसेज भी किया, उन्हें बॉम्बे हाई कोर्ट का ऑर्डर भी भेजा और रिक्वेस्ट किया कि आप ध्वनि प्रदूषण अधिनियम को मानें और ध्वनि प्रदूषण न करें। 5 मई को जब 10:15 बज गया और इनके लाउडस्पीकर आराम से चल रहे थे, और जिस कार्यक्रम को ये धार्मिक कार्यक्रम कह रहे हैं, और उस कार्यक्रम में हमने लैला हो लैला कैसी मैं लैला ये गाना सुना, तो विच वॉज वेरी विच हैज़ अपसेट अस। ये बहुत गलत है कि एक मंदिर के नाम पे आप ऐसे कार्यक्रम आयोजित करते हैं। करीबन 10:30 बजे मैंने वहाँ पे उपस्थित 100 के करीब तो पुलिस थी ही, कम से कम मैंने 10 से 12 पुलिसकर्मियों को, जो मुझे सामने दिखा, मैंने सबको यही बताया कि 10 बज चुके हैं लेकिन लाउडस्पीकर चालू है, लेकिन मुस्कुराते हुए सभी ने इस बात को टाल दी।
हमारे पास फिर कोई पर्याय नहीं बचता है कि जब अगर MP MLA नगर सेवक धड़ल्ले से ध्वनि प्रदूषण अधिनियम का धज्जियाँ उड़ाएंगे तो फिर कॉमन सिटीजन तो उन्हीं से सीखेंगे। तो और कोई रास्ता न बचते हुए हमने बॉम्बे हाई कोर्ट का दरवाज़ा खटखटाया, हमने कंटेम्प्ट पिटिशन दाखिल किया जिसमें रेस्पोंडेंट नंबर 1 हमारे आदरणीय MP डॉक्टर श्रीकांत शिंदे जी हैं। करीबन 1 साल से नोटिस भी उन्हें मिला, वो अपीयर नहीं हो रहे थे। उसके बाद भी उन्हें वेकेशन के पहले आई थिंक मई में उन्हें नोटिस फिर से जारी हुआ, वो फिर नहीं आए। और कल जब ऐसी परतें खुलती गई कि शिवाजी नगर पुलिस स्टेशन के सीनियर PI श्री गोडबोले जी ने एक ऐसी FIR दाखिल की मिस्टर धोंडे की जो आयोजक थे ही नहीं। अब यहाँ पर प्रश्न चिन्ह बॉम्बे हाई कोर्ट ने यही उठाया कि जब मिस्टर धोंडे आयोजक ही नहीं थे, आयोजक तो MP डॉक्टर श्रीकांत शिंदे थे, निमंत्रक MLA बालाजी किनीकर थे, माजी व्हाट यू कॉल मेयर श्री चौधरी जी थे और वालेकर जी थे। तो जब ये इतने स्टॉलवर्ड्स थे जिनके नाम पोस्टर बैनर सभी जगह थे, इन्विटेशन कार्ड्स पे थे, तो मिस्टर धोंडे आयोजक कैसे हुए? इसका ये सीधा यही हमें देखने को मिलता है कि MP डॉक्टर श्रीकांत शिंदे ने अपने पोस्ट का गलत फ़ायदा उठाया। एक आम सिटीज़न जो है, आप सभी नेताओं के प्रति हम मजबूर होते हैं आपके लिए, और आप अगर ऐसे करेंगे तो इसका फिर तो हम कॉमन सिटीज़न से कुछ एक्सपेक्ट ही नहीं कर सकते। कल जो हाई कोर्ट में, बॉम्बे हाई कोर्ट में हुआ, जब एक तरह से पोस्टमार्टम की गई उस FIR की, तो उस FIR में पहले तो जो परमिशन दी गई है मिस्टर धोंडे को, वो परमिशन गलत थी। उस परमिशन में दो बार पैराग्राफ, मैं स्वानंद टीम को ज़रूर वो परमिशन की भी कॉपी दूंगी, दो बार पैराग्राफ में सेम पैराग्राफ रिपीट की गई है कि 10 बजे के बाद आप बजा नहीं सकते, अगर आपने बजाया तो 1 लाख का आपको जुर्माना होगा, 5 साल की आपको सज़ा मिलेगी। सो ये कहाँ गई सज़ा, ये कहाँ गया जुर्माना? यहाँ पर श्री गोडबोले जी जो सीनियर PI हैं शिवाजी नगर पुलिस स्टेशन के, उन्होंने अपनी एफिडेविट में ये कह दिया कि पेटिशनर ने, यानी हमने, हैराली फाउंडेशन ने कंप्लेंट नहीं की। ये कैसे हो सकता है कि हम कंप्लेंट न करें? अब उन्होंने ये भी कहा कि DCP और CP साहब, कमिश्नर ऑफ पुलिस को, और डिप्टी कमिश्नर ऑफ पुलिस जो उस वक्त श्री सुनील भारद्वाज जी थे, उन्हें कुछ पता ही नहीं। तो ये भी नहीं हो सकता है क्योंकि आदित्य ठाकरे जी वहाँ पर फर्स्ट डे 5 मई को आए थे, जिनके पास Z+ सिक्योरिटी है। ये भी नहीं हो सकता क्योंकि खुद गार्जियन मिनिस्टर वहाँ पर प्रेजेंट थे, श्री एकनाथ शिंदे जी। तो ऐसे कैसे हो सकता है कि Z+ सिक्योरिटी आदित्य ठाकरे जी के पास है, खुद एकनाथ शिंदे जी मौजूद हैं, MP साहब खुद प्रेजेंट हैं, बालाजी किनीकर MLA जी हैं, और बहुत सारे दूसरे जगहों से MLA, मेयर और MP आए थे, नगर सेवक आए थे। तो ये जो कहना है कि पिटिशनर ने कंप्लेंट नहीं किया, देखिए एक सिंपल सा रूल मैं आपको बताती हूँ। कोई भी कंप्लेनेंट 100 नंबर पे तब डायल करता है, या ट्वीट तब करता है, या ईमेल तब करता है, या रिटन लेटर तब देता है जब साइट पर पुलिस मौजूद नहीं होती है। यहाँ पर 100 से ज़्यादा पुलिस मौजूद थी। तो अगर 100 से ज़्यादा मौजूद थी और मुझे अगर 10-15 सामने दिख रहे हैं, और वो पिटिशनर जो ऑलरेडी आज करीबन 5 साल से ध्वनि प्रदूषण अधिनियम को फॉलो कर रहे हैं, तो वो ऐसे कैसे हो सकता है कि वो कंप्लेंट न करें? ये ओपन धज्जियाँ उड़ाई जा रही है, एक किसी सिटीजन्स की किस तरह इंसल्ट की जाती है और किसी नेता को किस तरह शील्ड किया जाता है, उसका ये एक क्लासिक एग्जाम्पल है। 27 जून 2018 को जब ये मैटर माननीय जस्टिस ओक के सामने आया, माननीय बॉम्बे हाई कोर्ट में, तो ये सभी के लिए चौंकाने वाला था। ये वो भी चौंक गए जब उन्होंने पूरी तरह से FIR का पोस्टमार्टम किया। जैसे मैंने आपको पहले भी बताया था कि डॉक्टर श्रीकांत शिंदे साहब को 1 साल पहले ही नोटिस मिल चुकी थी, फिर मई महीने के पहले भी उन्हें नोटिस मिली थी, लेकिन कल जब बहुत ही स्ट्रिक्ट, पहले 9:15 बजे हियरिंग हुई और उस 9:15 बजे में ख़ास DCP साहब श्री अंकित गोयल जी को बुलाया गया था और पूछा गया कि ये किस तरह पे FIR दर्ज हुई। उसके बाद कीप बैक किया गया ये मैटर और 4:30 बजे फिर से इसकी सुनवाई हुई। तब जाके 4:30 बजे डॉक्टर श्रीकांत शिंदे जी के एडवोकेट जिनका ये कहना था कि उन्हें सिर्फ टेलीफोन पे ये ऑर्डर मिला है कि वो अपीयर हों, उन्हें कुछ भी इस मैटर के बारे में नहीं पता था। तो अब आप ये समझिए कि जब कोई पिटिशनर पिटिशन्स डालते हैं तो हमारा ये पहले काम होता है कि पिटिशन की कॉपी हम रिस्पोंडेंट्स या हम जिसके विरोध कंप्लेंट कर रहे हैं उन्हें भेजते हैं। तो जस्टिस ओका का ये मानना है कि ओपनली इस पर्टिकुलर केस में MP साहब को बचाया गया, या रादर जितने भी पॉलिटिशियन से बचाया गया है, और 2 हफ्ते का समय दिया गया है उन्हें एफिडेविट फाइल करने का, माफ़ीनामा मांगने का, और इसके आगे अब आगे क्या कार्रवाई होगी वो तो मैं अगली हियरिंग में ही आपको बता सकती हूँ।
ही होती है। यहाँ पर 100 से ज़्यादा पुलिस मौजूद थी। तो अगर 100 से ज़्यादा मौजूद थी और मुझे अगर 10-15 सामने दिख रहे हैं और वो पिटिशनर जो ऑलरेडी आज करीबन 5 साल से ध्वनि प्रदूषण अधिनियम को फॉलो कर रहे हैं, तो वो ऐसे कैसे हो सकता है कि वो कंप्लेंट न करें। ये ओपन धज्जियाँ उड़ाई जा रही है, एक किसी सिटीजन्स की किस तरह इंसल्ट की जाती है और किसी नेता को किस तरह शील्ड किया जाता है, उसका ये एक क्लासिक एग्जाम्पल है। 27 जून 2018 को जब ये मैटर माननीय जस्टिस ओक के सामने आया, माननीय बॉम्बे हाई कोर्ट में, तो ये सभी के लिए चौंकाने वाला था। ये वो भी चौंक गए जब उन्होंने पूरी तरह से एफआईआर का पोस्टमार्टम किया। जैसे मैंने आपको पहले भी बताया था कि डॉक्टर श्रीकांत शिंदे साहब को 1 साल पहले ही नोटिस मिल चुकी थी, फिर मई महीने के पहले भी उन्हें नोटिस मिली थी, लेकिन कल जब बहुत ही स्ट्रिक्ट पहले 9:15 बजे हियरिंग हुई और उस 9:15 बजे में ख़ास डीसीपी साहब श्री अंकित गोयल जी को बुलाया गया था और पूछा गया कि ये किस तरह पे एफआईआर दर्ज हुई। उसके बाद कीप बैक किया गया ये मैटर और 4:30 बजे फिर से इसकी सुनवाई हुई। तब जाके 4:30 बजे डॉक्टर श्रीकांत शिंदे जी के एडवोकेट जिनका ये कहना था कि उन्हें सिर्फ टेलीफोन पे ये ऑर्डर मिला है कि वो अपीयर हों, उन्हें कुछ भी इस मैटर के बारे में नहीं पता था। तो अब आप ये समझिए कि जब कोई पिटिशनर पिटिशन्स डालते हैं तो हमारा ये पहले काम होता है कि पिटिशन की कॉपी हम रिस्पोंडेंट्स या हम जिसके विरोध कंप्लेंट कर रहे हैं उन्हें भेजते हैं। तो जस्टिस ओका का ये मानना है कि ओपनली इस पर्टिकुलर केस में एमपी साहब को बचाया गया, या रादर जितने भी पॉलिटिशियन से बचाया गया है, और 2 हफ्ते का समय दिया गया है उन्हें एफिडेविट फाइल करने का, माफ़ीनामा मांगने का, और इसके आगे अब आगे क्या कार्रवाई होगी वो तो मैं अगली हियरिंग में ही आपको बता सकती हूँ। खुद्द पालकमंत्री एकनाथ शिंदे यांच्या चिरंजीव खासदाराला न्यायालयाने फटकारल्यानंतर आता तरी शिवसैनिक शहाणे होऊन ध्वनी प्रदूषण नियमांचे पालन करणार का याकडे सगळ्यांचे लक्ष लागले आहे। स्वानंद मीडिया, मुंबई। आमच्या स्वानंद न्यूज चॅनलला सबस्क्राईब करा, बेल आयकॉन दाबा आणि पहा स्वानंद न्यूजचे व्हिडिओ सर्वात आधी आपल्या मोबाईलवर।